करते हो भैया यार, दोस्त खिलाते हो ये ना के नौटंकी करते हो यार, बताओ। अंदर निकलेंगे भाई आपके दरवाजे पे। क्या हो गया कौशल भाई? भाई हम कहीं भी निकलते हैं, जानवर भूखा दिखता है तो उनसे खिला देते हैं। आज इनके दरवाजे पे खिला रहे, हमें डांटने लगे। इरफान भाई खुद तो आप खिलाते नहीं है, दूसरा भाई खिला रहा, आपको परेशानी हो रही है। इरफान भाई ये भी अल्लाह की मखलूक है और भूखे जानवर को खिलाना बहुत ही सवाब का काम है। इरफान भाई जानवर खिलाने का सबको हक है। कौशल भाई तुमसे गलती हो गई, इंशाल्लाह आप सभी जानवरों को खाना खिलाएगा। कौशल भाई आप अच्छा काम कर रहे हो, आगे भी ऐसे ही करते रहना।